ऐसे जगह में ट्रैक्टर कैसे चढ़ाएं नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं, ताकि सामने वाले ड्राइवर या फिर जो भी वीडियो देख रहे होंगे या फिर जो भी कमेंट पढ़ रहे होंगे उनको हेल्प हो जाएगा और उनको आइडिया लग जाएगा कि ट्रैक्टर को कैसे चढ़ाया जाता है। तो चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए आपका दिन शुभ रहे। शुक्रिया।